यह है दुनिया का सबसे छोटा और सबसे सिंपल इलेक्ट्रिक ट्रेन, जो कि बिना किसी बाहरी फोर्स के अपने आप चल रहा है। और ये ऐसा ही चलता रहेगा, जो कि दिखने में काफी दिलचस्प लगता है। और इसे आप आसानी से अपने घर पर भी बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक नॉन इंसुलेटेड कॉपर वेयर लेना है, जिसको कुछ इस तरह से बना लीजिएगा। फिर इसके बाद 2 नियोडीमियम मैग्नेट और एक बैटरी लेना है। फिर दोनों मैग्नेट को कुछ इस तरह से बैटरी में अच्छे से चिपका दीजिएगा। और फिर बनकर तैयार हो गया आपका इलेक्ट्रिक ट्रेन, जिसका इस्तेमाल आप अपने स्कूल या फिर कॉलेज के साइंस प्रोजेक्ट में कर सकते हैं।